Hello students, as we know that we have started chapter number 8. I have already shared a video based on explanation through PDF, and this is the explanation through PowerPoint presentation. The name of the chapter is Winds, Storms and Cyclones. So here is the first slide. इसमें हम देखने वाले हैं कि एयर जो है वो किस तरह से प्रेशर को एक्सर्ट करती है. As you know that we have done this activity earlier also. इस एक्टिविटी में हमने एक कैन लिया है, उसमें हम पानी गर्म कर रहे हैं, और जब पानी बहुत तेज़ गर्म हो जाता है, मतलब बॉईल होने लगता है, तब हमने उस कैन को उतार करके फ्रेश वाटर के फ्लो में रख दिया. ये भी देखिए, ये भी एक पिक्चर है, ये भी यही शो कर रहा है कि हमने उसको फ्लोइंग वाटर में रख दिया उस कैन को. यू कैन सी दैट द शेप ऑफ द कैन इज़ बीइंग डिस्टॉर्टेड. इस कैन का जो शेप है वो डिस्टॉर्ट हुआ. तो ऐसा क्यों हुआ? इसका रीज़न मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन किया है, फिर से आपको बता रहे हैं कि जब हम इस वाटर को बॉईल करते हैं तो यहाँ से जो वाटर है वो वाटर वेपर के फॉर्म में ऊपर की तरफ जाने लगता है, और जो वाटर वेपर है वो धीरे धीरे कंडेंस भी होती है. जब हम उसको फ्लोइंग वाटर में रखेंगे तो जो वाटर वेपर है वो कंडेंस होने लगती है, कंडेंस होके वापस वाटर बनाती है और वो वाटर में इंक्लूड होने लगती है. अब जब वो वाटर में इंक्लूड हो जाती है तो यहाँ पर वाटर वेपर की वजह से जो प्रेशर था वो कम हो जाता है. जब ये अंदर का प्रेशर यानी कि यहाँ का प्रेशर कम हो गया तो बाहर से जो प्रेशर है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है, और इस बाहरी प्रेशर के बढ़ने की वजह से the pressure of air outside the can is more, so it compresses the can. This shows that air exerts pressure. इससे हमें पता चलता है कि जो एयर है वो प्रेशर को एक्सर्ट करती है. दिस इज़ द एक्टिविटी चिल्ड्रन. इसी तरह से यहाँ भी एक एक्टिविटी है जिसमें ये कंक्लूजन निकलता है कि जो हाई विंड स्पीड्स हैं वहाँ पर लो प्रेशर क्रिएट हो जाता है, लो एयर प्रेशर क्रिएट हो जाता है. जैसे कि ये देखिए, इसके लिए हम क्या करेंगे, एक पेपर स्ट्रिप लेंगे जो कि 20 सेंटीमीटर लॉन्ग और 3 सेंटीमीटर वाइड हो, और फिर हम उसको फिंगर में इस तरह से दबा करके ब्लोअर करेंगे उसके ऊपर. तो हम ये देखते हैं कि जो पेपर स्ट्रिप है वो ऊपर की तरफ लिफ्ट होने लगती है. दिस इज़ बिकॉज व्हेन वी ब्लो एयर ओवर द पेपर द एयर प्रेशर अबव द पेपर बिकम्स लेस. जैसे ही हम उसके ऊपर ब्लो करते हैं तो यहाँ जो है बच्चों एयर का प्रेशर कम हो जाता है, लेकिन नीचे जो है एयर का प्रेशर एज इट इज़ है, और वो फिर क्या करता है, पेपर को ऊपर की तरफ प्रेशर लगाता है, जिससे क्या होता है कि पेपर ऊपर की तरफ पुश होने लगता है. सो दिस इज़ द एक्टिविटी विच शोज़ दैट कि यदि हम हाई विंड स्पीड अप्लाई करते हैं, यहाँ से हमने ब्लो एयर किया तो विंड का स्पीड ज़्यादा था, तो यहाँ पर एयर का प्रेशर क्या हो गया, रिड्यूस हो गया, एयर का प्रेशर कम हो गया. जब यहाँ पर एयर का प्रेशर कम हो गया और नीचे हवा का प्रेशर उतना ही है, तो वो नीचे से पेपर के ऊपर प्रेशर लगने लगता है, जिसकी वजह से पेपर जो है वो ऊपर की तरफ उठने लगता है. सो दिस कंक्लूड्स दैट हाई विंड स्पीड्स कॉजेज लो एयर प्रेशर. इसी के लिए एक एक्टिविटी और है बच्चों, जिसमें कि हमने 2 बलून्स को हैंग किया हुआ है. अब ये 2 बलून्स को हैंग करके इस तरह से हैंग करना है, और बीच में यहाँ पर हमको ब्लो एयर करना है. जैसे हम यहाँ ब्लो एयर करते हैं, यहाँ का प्रेशर कम हो जाता है और आसपास का प्रेशर जो है वो कंपेरेटिवली बढ़ जाता है. ऐसा होने से ये बलून जो है वो पास में चिपकने लगते हैं, एक दूसरे की तरफ आने लगते हैं. तो ये वाला एक्सपेरिमेंट भी यही शो करता है कि हाई विंड स्पीड जो है वहाँ पर एयर का प्रेशर कम हो जाता है. ओके, सो हियर वी हैव अनदर एक्टिविटी. यहाँ पर जो एक्टिविटी हम करने वाले हैं वो ये बताती है कि एयर को जब हम गर्म करते हैं तो वो एक्सपांड होने लगती है. ये एक्टिविटी पहले भी मैंने आपको एक्सप्लेन की है, कुछ बच्चों ने इसको घर पे भी ट्राई किया है. इस एक्टिविटी में बेसिकली हमें क्या करना है कि पानी गर्म करके एक बॉटल इस तरह से रखनी है कि वो गर्म पानी से उसके अंदर की जो एयर है वो गर्म हो जाए. ऊपर आप देखिए यहाँ पर एक बलून फिट किया हुआ है. जब इस
बलून में एयर जो है, यहाँ की एयर गर्म हो जाती है, क्योंकि ये पानी जो है वो गर्म है। ये एयर गर्म होने की वजह से हल्की होकर ऊपर की तरफ उठने लगती है। जब ये ऊपर उठती है तो ये बलून को फुला देती है, तो बलून जो है उससे फूल जाता है। इसी तरह से यदि हम इस बलून को, फूले हुए बलून को और पूरे इस अपैरेटस को, यहाँ बॉटल को उठा करके हम ठंडे पानी के उसमें डाल दे, देखिए यहाँ पर ये आइस रखी हुई है, तो ठंडे पानी में यदि जब हम इसको शिफ्ट कर देते हैं तो ये बलून जो है वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। वो एयर जो है वो जो उसमें भरी हुई थी वो नीचे चली जाती है ठंडी होने की वजह से, और ये बलून जो है वो डिफ्लेट हो जाता है। सो दिस एक्टिविटी प्रूव्स दैट कि ऑन हीटिंग एयर एक्सपांड्स एंड ऑन कूलिंग एयर कॉन्ट्रैक्ट्स। ओके, गर्म करने पर एयर एक्सपांड होती है और ठंडा करने पर एयर कॉन्ट्रैक्ट होती है। अब एक और एक्टिविटी है जिससे ये पता चलता है कि जो वार्म एयर है वो ठंडी एयर से हल्की होती है। जो वार्म एयर है वो ठंडी एयर से हल्की होती है, इसीलिए वो ऊपर की तरफ उठने लगती है। इसकी एक एक्टिविटी है, इसमें हमने दो जो हैं पेपर बैग्स ले सकते हैं या फिर आप पेपर कप्स भी ले सकते हैं सेम साइज़ के, और इसको सेम ऊंचाई पर हमने हैंग कर रखा है दोनों को। एक को हम एक के नीचे कैंडल जला करके गर्म एयर प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आप देखेंगे कि जो जिसको गर्म एयर प्रोवाइड की जा रही है वो ऊपर की तरफ उठ गया और दूसरा वाला नीचे आ गया। इससे ये पता चलता है कि वार्म एयर इज़ लाइटर एंड राइजेज अप एंड पुशेस द कप। जो वार्म एयर है वो हल्की होती है, वो ऊपर की तरफ उठने लगती है, और जो ठंडी एयर है वो थोड़ी भारी होती है तो वो नीचे की तरफ आती है। ओके, सो दिस एक्सपेरिमेंट शोज दैट वार्म एयर इज़ लाइटर देन कोल्ड एयर। अब बच्चों ये नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट पार्ट है एक्चुअली हमारे चैप्टर का, जिसमें ये बताया गया है कि अनइवन हीटिंग से ही अर्थ पर विंड के मूवमेंट्स होते हैं। यहाँ पर जो बताया गया है, देखिए, विंड मूवमेंट्स आर कॉज्ड ड्यू टू, दो रीज़न हैं, अनइवन हीटिंग बिटवीन द इक्वेटर एंड द पोल्स। दो रीज़न है, अनइवन हीटिंग बिटवीन द इक्वेटर एंड द पोल्स, and another reason is uneven heating of land and sea। आपको पता है कि पोलर रीजन जो है वो कंपैरेटिवली ठंडा है और इक्वेटर पर सीधी रेज आती हैं, इसीलिए वो गर्म होता है। इसी प्रकार से आपको लैंड और सी का भी अनइवन हीटिंग हम ऑलरेडी पीडीएफ में आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं, जिसकी वजह से ये दोनों रीज़न है जिसकी वजह से अर्थ पर विंड मूवमेंट्स होते हैं। ओके, एंड देन अनइवन हीटिंग बिटवीन इक्वेटर एंड पोल्स, यहाँ पर इसको और अच्छे से समझाया हुआ है। इसमें बताया है कि जो इक्वेटर है उसको मैक्सिमम हीट मिलती है सन से, जिसकी वजह से यहाँ का जो रीजन है वो वार्म हो जाता है और वहाँ की एयर जो राइज अप होती है, और कोल्ड एयर जो है वो 0 to 30 डिग्रीज़ वाले लैटिट्यूड से चलती हैं इक्वेटर की तरफ। इसी तरह से पोल्स पर जो एयर होती है वो कोल्डर एयर होती है एज़ कम्पेयर टू 60 डिग्री नॉर्थ एंड साउथ लैटिट्यूड्स। तो एयर एट दीज लैटिट्यूड्स राइजेज अप एंड द कोल्ड एयर फ्रॉम द पोल्स मूविंग टू टेक इट्स प्लेस। जो गर्म हवा होती है, बेसिकली जो रीज़न है बच्चों वो ये है कि गर्म हवा हल्की होने की वजह से ऊपर उठती है और उसका प्लेस लेने के लिए आसपास की कोल्ड एयर आती है, जिससे कि विंड्स जो हैं वो ब्लो करती हैं। इस पूरी प्रोसेस को यहाँ पर जो है मूवमेंट से बताया गया है कि किस तरह से मूवमेंट होता है। ये देखिए, डिसेंडिंग कोल्ड ड्राई एयर, राइजिंग वार्म मॉइस्ट एयर, फिर डिसेंडिंग कोल्ड एयर, राइजिंग मॉइस्ट वार्म एयर। ये जो यहाँ पर आपको एरोज बताए गए हैं ये बता रहे हैं कि किस तरह से विंड करंट जो है वो प्रोड्यूस होती हैं। इसी तरह से बच्चों ये अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड एंड सी को भी यहाँ एक्सप्लेन किया हुआ है। इस समर में क्या होता है, इक्वेटर के पास का जो लैंड है वो जल्दी गर्म हो जाता है, उसके ऊपर की एयर जो है वो गर्म हो जाती है और वो राइज अप होने लगती है। तो जब वो राइज अप हो जाती है तो उसका प्लेस लेने के लिए कोल्ड विंड फ्रॉम द सी फ्लोज टुवर्ड्स द लैंड,
एंड दीज विंड्स कैरी वाटर एंड ब्रिंग रेन। और इसी को ही हम मानसून विंड्स भी कहते हैं क्योंकि ये रेन लेकर के आती हैं। दिस इज ऑल अबाउट समर। एंड व्हाट हैपन्स इन विंटर? इन विंटर द डायरेक्शन ऑफ विंड इज रिवर्स्ड। जो विंड का डायरेक्शन है वो रिवर्स हो जाता है और जो विंड है वो फ्लो करती है लैंड से समुद्र की तरफ। सो दिस इज ऑल बिकॉज ऑफ अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड एंड सी। Now we'll see about thunderstorms. What are thunderstorms? When the temperature rises in the atmosphere, strong winds rise upwards. जब टेम्परेचर बढ़ जाता है तो स्ट्रॉन्ग विंड्स राइज अप होती हैं। उनके साथ साथ वाटर ड्रॉपलेट्स भी ऊपर की तरफ जाती हैं। जब वाटर ड्रॉपलेट्स ऊपर चली जाती हैं तो वहाँ पर वो फ्रीज होती हैं और फिर फॉल डाउन होने लगती हैं। अब देखिए वाटर ड्रॉपलेट्स नीचे की तरफ फॉल डाउन हो रही हैं जबकि वार्म एयर ऊपर की तरफ जा रही है। तो क्या होगा? दोनों के बीच में फ्रिक्शन होगा। द फास्ट मूवमेंट ऑफ फॉलिंग वाटर ड्रॉपलेट्स एंड राइजिंग एयर कॉजेस, दोनों के बीच में जो टकराते हैं वो उससे क्या होता है? लाइटनिंग और साउंड प्रोड्यूस होता है और इसी को ही हम कहते हैं थंडर स्टॉर्म। दिस इज कॉल्ड थंडर स्टॉर्म। एंड व्हाट इज साइक्लोन्स? साइक्लोन्स में क्या होता है बच्चों? व्हेन वार्म एयर राइजेज अप इट कॉजेज अ ड्रॉप इन प्रेशर। जब गर्म हवा ऊपर की तरफ उठती है तो एयर का प्रेशर कम हो जाता है और जो एयर है वो सेंटर की तरफ रश करने लगती है। व्हेन दिस इज रिपीटेड सेवरल टाइम्स, जब इसको बार बार रिपीटिशन मिलता है तो एक बहुत ही लो प्रेशर और हाई विंड स्पीड का एक सेंटर क्रिएट हो जाता है और दिस इज कॉल्ड साइक्लोन। मतलब उस सेंटर के आसपास जो है हाई स्पीड विंड्स चलती हैं, इस पूरे स्ट्रक्चर को हम कहते हैं साइक्लोन। और इसमें कुछ फैक्टर्स काम आते हैं जैसे टेम्परेचर है, विंड स्पीड है, ह्यूमिडिटी है। ऑल दीज फैक्टर्स कॉजेज साइक्लोन्स। साइक्लोन्स के बच्चों अलग अलग नाम हैं, जैसे हरिकेन कहा जाता है इसको अमेरिका में, जापान और फिलीपींस में इसको टाइफून कहा जाता है। ये स्ट्रक्चर बच्चों मैंने आपको ऑलरेडी पीडीएफ में बहुत अच्छे से समझाया है कि साइक्लोन का आई क्या होता है जहाँ पर कि प्रेशर कम होता है। ये देखिए आपको ये स्ट्रक्चर इस स्लाइड में बताया गया है, मैकेनिज़्म भी समझाने की कोशिश की गई है। ये आउटफ्लो बाहर की तरफ हो रहा है और इस तरह से स्पाइरल रेन बैंड्स बन रहे हैं बीच में। दिस इज़ कॉल्ड आई ऑफ द साइक्लोन और ये कंपैरेटिवली जो है वो पीसफुल एरिया होता है, यहाँ बिल्कुल शांति होती है और इसके आसपास जो है वो तेज़ हवाएं चलती हैं। अब इससे क्या क्या डिस्ट्रैक्शन हो जाते हैं बच्चों? जैसे हमने चैप्टर स्टार्ट किया था उसमें हमने एक साइक्लोन का ही देखा था जिससे बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ था। जो स्ट्रॉन्ग विंड्स होती हैं साइक्लोन में वो बहुत ही हाई सी वेव्स प्रोड्यूस करती हैं जिसकी वजह से सी वाटर जो है वो किनारे की तरफ मूव करने लगता है। मूव करते करते वो लो लाइंग एरियाज़ में पहुंच जाता है जिससे कि लॉस ऑफ लाइफ एंड प्रॉपर्टी होता है। It causes damage to roads, dams, houses, trees, crops, power lines, communication system, vehicles, etc. और ये सब चीज़ों को डैमेज कर देता है। एंड देन वी कम टू टॉर्नेडो। टॉर्नेडो बच्चों उसमें क्या डिफरेंस है? टॉर्नेडो जो है एक डार्क फनल शेप्ड क्लाउड है जो कि स्काई से ग्राउंड की तरफ मूव करता है और एक स्ट्रॉन्ग टॉर्नेडो का जो स्पीड है दैट इज़ 300 किलोमीटर्स पर आवर। और ये सब डस्ट को और उसके जो भी ऑब्जेक्ट्स उसके आसपास आते हैं उन सब को वो खींच लेता है अपनी तरफ और फिर इट थ्रोज देम अवे फ्रॉम द टॉप, फिर उनको ऊपर की तरफ से फेंकता हुआ छोड़ देता है। सो दिस इज़ अबाउट टॉर्नेडो। टॉर्नेडो में आप देखिए एक डार्क फनल शेप जो है क्लाउड बन रहा है। यदि आप देखें यहाँ पे देखिए डार्क फनल शेप्ड क्लाउड जो है वो जो कि स्काई से ग्राउंड की तरफ बन रहा है। इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा होती है 300 किलोमीटर्स पर आवर तक। ये एक टॉर्नेडो का आप देख लीजिए यहाँ पर किस तरह से फंक्शनिंग है उसका। वो फंक्शनिंग छोटा सा यहाँ पर बताया गया है कि ये आसपास से चीज़ों को लेता हुआ अपने टॉप से बाहर की तरफ उछाल देता है। सो दिस इज़ अबाउट टॉर्नेडो।
अब क्या प्रोटेक्शन हम ले सकते हैं, दिस ऑल वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड चिल्ड्रन, कि यदि हम आउटडोर में हैं तो ओपन व्हीकल्स सेफ़ नहीं हैं, फील्ड्स, पार्क, एलिवेटेड प्लेसेस, टॉल ट्रीज आर नॉट सेफ़, अम्ब्रेला भी सेफ़ नहीं है। यदि हम फॉरेस्ट में हैं तो किसी बड़े पेड़ के नीचे ना खड़े होकर के शॉर्ट ट्रीज़ के नीचे खड़े हों। यदि कोई ओपन फील्ड है जो कि ट्रीज, पोल्स, मेटालिक ऑब्जेक्ट से दूर है तो वहाँ चले जाएं और ग्राउंड पर लाई डाउन ना करें। यदि हम घर के अंदर हैं तो लाइटनिंग जो है वो इलेक्ट्रिक वायर्स, टेलीफोन कॉर्ड्स, मेटल पाइप्स को स्ट्राइक कर सकती है, तो इसलिए इन ऑब्जेक्ट से हम दूर रहें। और मोबाइल, कॉर्डलेस फ़ोन एट्सेट्रा जो है वो जो है वायर्ड फ़ोन के अपेक्षा हम कॉर्डलेस फ़ोन यूज़ कर सकते हैं, मोबाइल यूज़ कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस जैसे टीवी, कंप्यूटर को अनप्लग किया जाना चाहिए और बेदिंग शुड बी अवॉइडेड टू अवॉइड कॉन्टैक्ट विथ रनिंग वाटर. So this is about the precautions. Then we had discussed about anemometer children, कि किस तरह से हम वार्निंग पहले से दे सकते हैं इस तरह के यदि कुछ प्रोसेस हो सकती है जैसे थंडर स्टॉर्म या टॉर्नेडो, तो उसके लिए हमको विंड स्पीड्स को मॉनिटर करना पड़ेगा। और विंड स्पीड को मॉनिटर करने के लिए ये एक डिवाइस होता है दैट इज़ कॉल्ड एनीमोमीटर. एनीमोमीटर इज़ अ डिवाइस used for measuring the speed of wind. This is the device to use the to be used for measuring the speed of wind. Okay children, आप खुद भी अपना एक एनीमोमीटर बना सकते हैं. हाँ, इसमें एक छोटा सा apparatus बता रखा है जैसे, और सब आपको बता भी रखा है, समझा रखा है किससे क्या आपको यूज़ करना है. एक पेंसिल, इरेज़र से आप किस तरह से पेंसिल यूज़ करते हुए, कलर्ड कप यूज़ करते हुए उनको स्टेपल कर दिया गया है, और मॉडलिंग क्ले का यूज़ करके आप अपना खुद एक एनीमोमीटर बना सकते हैं. सो दिस इज़ अबाउट द चैप्टर 8 चिल्ड्रन, दैट इज़ विंड, storms and cyclones. This is the explanation through presentation, and go through this video and try to understand. Thank you children.